तो गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे यहाँ भी बारिश हो रही है बहुत तेज। पूरा जुलाई महीना निकल गया, हमारे यहाँ बारिश क्यों हुई, मक्की की फसलें वगैरह सब सूखने लग गई। लेकिन आज बारिश हुई है जुलाई में एंड के समय में, और वो भी जम के बारिश हुई है। तो आपको मैं अपने घर का नज़ारा दिखाती हूँ, आप देखो कैसा लग रहा है? ये है अभी बारिश में।